Hey guys, what's up? How are you all? And once again, welcome back to my channel. आज मेरे मुंह पे अलग ही खुशी दिख रही होगी आपको, एंड दैट इज़ बिकॉज आई एम गोइंग टू अ वेरी स्पेशल प्लेस. आपने अभी मोस्टली टाइटल में पढ़ के तो आपको समझ में आ ही गया होगा दैट आई एम गोइंग टू सी सम अमेजिंग कार्स, सुपर कार्स, मसल कार्स, probably hypercars, I'm not sure, but a lot of fancy, well modified, like proper amazing cars, and I'm very excited because I'm not sure if you guys know or not, but I am a lot into cars. मतलब मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है कार्स के बारे में पढ़ना, गाड़ियाँ देखना, गाड़ियाँ चलाना, एंड लाइक anything and everything about cars. आप बस बोलो, and I love it. Off-roading, track racing, drag racing. I really like to see and watch a lot of these events. I am a huge car enthusiast. मतलब नॉलेज वाइज शायद मुझे उतना पसंद नहीं होगा, बट आई ऑलवेज लाइक टू गेन मोर एंड मोर इन्फॉर्मेशन एज पॉसिबल. सो देयर इज अ ह्यूज कार शो गोइंग ऑन. ह्यूज नहीं बोल सकता, बट एन अ वेरी नाइसली लेड आउट कार शो गोइंग ऑन समवेयर इन ब्रुकलिन, विलियम्सबर्ग के आसपास. आई एम जस्ट प्लानिंग टू गो देयर एंड आई एम सो एक्साइटेड टू सी ऑल ऑफ दोज कार्स एंड शो देम टू यू. सो लेट्स गो क्विकली. आज जिस जगह में मैं जा रहा हूँ वो है ब्रुकलिन के ग्रीन पॉइंट टर्मिनल करके एक जगह है. वहाँ पे मतलब इट्स फेसिंग द वाटर फ्रंट, बट सीन ऐसा है कि बिकॉज इट्स इन ब्रुकलिन ओनली, तो वहाँ पे कोई एक्सप्रेस बस डायरेक्ट जाता नहीं है. आई हैव टू टेक 2 ट्रेन्स, जो कि ऑलमोस्ट मुझे 1 घंटा लगने वाला है वहाँ तक पहुँचते. दैट इज़ द ओनली डाउन पार्ट, क्योंकि मैनहट्टन में यूजुअली होता है ना, तो ऑल ऑफ द 5 बोरोज आर कनेक्टेड टू मैनहट्टन विद एन एक्सप्रेस बस. मतलब आई थिंक क्वींस का भी एक होता है, स्टैटन आइलैंड का एक एक्सप्रेस बस है, ब्रुकलिन का एक एक्सप्रेस बस है, ब्रॉन्क्स का भी एक एक्सप्रेस बस है जो डायरेक्टली ब्रॉन्क्स को मैनहट्टन से कनेक्ट करता है. बट आपस में ये बोरोज किसी एक्सप्रेस बस वगैरह से कनेक्टेड है नहीं, तो थोड़ा ट्रेन लेके चेंज करके ऐसा आगे पीछे करके जाना पड़ेगा. एंड चलते चलते गूगल माता ने ये अपडेट दिया कि ट्रेन लेने की ज़रूरत नहीं, बिकॉज ट्रेन का फ्रीक्वेंसी कम है, बस आने ही वाला है. वो हम जो लेते हैं रेगुलरली, वो एक्सप्रेस बस नहीं, रेगुलर बस है जो आगे वाले एक ट्रेन स्टेशन तक छोड़ेगा, एंड वहाँ से ट्रेन लेके अपन जाएंगे विलियम्सबर्ग के थोड़ा आगे, शायद ग्रीन पॉइंट. एंड ऑनेस्टली बता, तो वेन एवर आई हैव टू मूव आउट ऑफ दिस हाउस, प्रॉब्लम मूव टू सम अदर प्लेस और वॉट एवर, मुझे ये घर की बहुत ज़्यादा याद आने वाली, बिकॉज इस घर का जो एक्सेसिबिलिटी है ना, इट इज़ नेक्स्ट लेवल. मतलब बस स्टेशन, एक्सप्रेस बस, नॉर्मल बस, दोनों हार्डली मतलब 1-2 मिनट के अंतर पे अगर आप चल के जाओगे, तो ट्रेन स्टेशन ज़्यादा से 3 या 4 मिनट की दूरी पे, एंड अगर फेरी चाहिए तो 5 से 6 मिनट की दूरी पे. सो ऑल मोड्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन आर सो क्लोज, एंड ऐसा वाला घर मिलना इज़ अ लिटिल डिफिकल्ट हियर. तो रियली गोना मिस दिस प्लेस. और so ये बस का जर्नी यहाँ पे ख़त्म होता है. अभी लेना है ट्रेन, और ये जो ट्रेन है इज़ द जी ट्रेन, जो कि मैंने शायद, जितने अभी मेरे 2 साल हुए हैं न्यूयॉर्क सिटी में, मैंने शायद 2 या 3 बार ही ली होगी, उससे ज़्यादा कभी नहीं ली है. सो या लेट्स गो. ये इतना ऊपर है ट्रेन ट्रैक. एंड फन फैक्ट, ये जो ट्रेन है इसका एक स्टेशन आता है आगे जाके. दैट स्टेशन इज़ वन ऑफ द हाईएस्ट ट्रेन स्टेशन आई थिंक इन द यूएस, या फिर एटलीस्ट इन न्यूयॉर्क सिटी, उतना तो पता है, बट वो काफ़ी ज़्यादा हाइट पे. बस सोचा बता दूँ. ऑलराइट, सो हियर आई एम इन ग्रीन पॉइंट. बस वो लोकेशन की तरफ चल के ही जा रहा हूँ. रियली वेरी एक्साइटेड. आई जस्ट होप कुछ लोग निकल ना गए हो, बिकॉज द इवेंट स्टार्टेड एट अराउंड 9 और 9:30 आई गेस, बट इट्स स्टिल 2 एंड अभी ऑलमोस्ट 12 बज रहे हैं. सो आई थिंक आई एम एक्सपेक्टिंग टू सी मोस्ट ऑफ द पीपल देयर. लाइक कार्स यू कैन पार्टिसिपेट अगर आपके पास कोई फैंसी अच्छी, मतलब इट्स डजंट हैव टू बी सुपर कार, अगर आपने थोड़ा कुछ अच्छे मॉड्स किए हैं तो भी यू कैन पार्टिसिपेट. यू कैन कीप योर कार देयर फॉर डिस्प्ले. यू नो, लाइक पीपल लाइक मी कैन कम, ऐसे ही देख सकते हैं, कॉफ़ी वगैरह पी सकते हैं. इट्स अ वेरी नाइस इवेंट. लेट्स गो एंड चेक आउट. ऑलराइट, सो आई थिंक आई एम फाइनली हियर. यहाँ पे भी एक कोई अलग सा मार्केट टाइप है शायद, एंड साइड बाय साइड उसके शायद वो कार वाला शो या फिर यू नो लाइक गेट टुगेदर मीटअप टाइप है. एंड दिस प्लेस इज़ रियली अमेजिंग. आई रियली विश मेरे पास मेरा ड्रोन होता. मैंने अपने फ्रेंड को दिया हुआ है फॉर अ शूट, बट अदरवाइज़ यहाँ पे सामने न्यूयॉर्क सिटी का व्यू दिख रहा है. इट्स राइट बाय द वाटर. ओवरऑल इट लुक्स रियली गुड. Alright, so I'm either too late or I'm either too early. I don't know what. बहुत ज़्यादा कार्स नहीं, बट काफ़ी अलग अलग टाइप के. कुछ विंटेज है, कुछ बहुत ही अच्छे से मॉडिफाइड है. इसी 911, एक्चुअली 2-4 911 है. एक काफ़ी नई है, कुछ काफ़ी पुराने भी है. सो इट्स रियली वेरी नाइस. काफ़ी पुराने BMWs भी है. सो आई एम रियली वेरी एक्साइटेड टू सी इट माई सेल्फ. एंड आप लोग तो अभी थोड़ा B-roll में देखे लोगे.
just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie. Alright, so now that you guys saw a couple of newer cars, now let's get to a few older cars which look really amazing. Are you guys ready? I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie. I just wanna lie. Wobble up the spot, no dance, not drunk, cause money in my pants. That I've been a man since top speed, best kept secret, but it's time I need a spot. I just wanna lie, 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 lie. I just wanna lie. I can't tell you guys मैं मेहुल को कितना मिस कर रहा हूँ यहाँ पे. अगर मेहुल होता आई एम श्योर मुझसे ज़्यादा जानता है एंड वी वुड हैव गॉन टू ईच एंड एवरी कार एंड उसके बारे में अलग से डिस्कशन किया होगा. एनीवेज आई एम रियली एंजॉइंग दिस प्लेस. मे बी नेक्स्ट टाइम थोड़ा और जल्दी आऊँगा बिकॉज अभी भी कैसा है लोग आ रहे हैं जा रहे हैं. सो इट्स नॉट लाइक कि ख़त्म हो गया सब कुछ. सम पीपल हैव लेफ्ट, जैसे कि आपने वो दो BMWs देखे जो अभी जस्ट उन्होंने लीव किया. आई लव दोस कार्स, क्या वेल मेंटेन थे. एंड अभी भी जैसे कि अभी यहाँ पे एक और लैंड क्रूजर है. दैट इज़ लाइक माई टाइप ऑफ कार, 4x4 प्रॉपर यू नो लाइक पुराना OG लैंड क्रूजर. बट अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल्सो देयर इज़ अ लॉट ऑफ कार्स टू सी अराउंड. अभी ये पुरानी वाली पोर्शा देखो. I just wanna lie. I just wanna lie. I just wanna lie, not a little bit. I don't need a pint, just a little sip. Been up in the mood and it's active. Up with the moon, I'm relaxing. I like nice things, pricey. Whole lot of carrots, my type thing. After those two Porsches, let's go back to another BMW. It's an M3. Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? This one is such a dream. मुझे एक तो SUV जितने पसंद है और ये तो लेजेंड वो वाई सिटी में एक दो बार खेला था वैसा वाला लाइक प्रॉपर टोयोटा लैंड क्रूजर है. काफ़ी बड़ा है. लाइक लुक एट इट्स व्हील्स, मतलब इतने बड़े और इतना ऊपर है. ग्राउंड क्लियरेंस आदमी सो जाएगा नीचे. आदमी का 4 आदमी एक के ऊपर एक सो जाएंगे शायद, इतना बड़ा है. जस्ट सो लवली. आई विश मैं थोड़ा और सुबह से आता. आई एम जस्ट हैविंग बॉल ऑफ टाइम. I just wanna lie, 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 lie. Right guys, so I think that's it from this place. I think I'm going to leave now just because धूप काफ़ी बढ़ रही है and it's like very hot, around 28 degrees. तो काफ़ी गर्म भी हो रहा है and काफ़ी ज़्यादा धूप है. And yeah, overall it was a very fun experience. हवा अच्छी है, जगह बहुत अच्छी है. So I think इनका अगर वापस एक बार इवेंट होगा तो मैं डेफिनेटली वापस यहाँ पे आने वाला हूँ. एंड आई एम गोइंग टू मेक अनदर व्लॉग प्रॉब्ली. उस टाइम पे सुबह आऊँगा ताकि यू नो लाइक अगर कोई और अच्छी सुपर कार्स लैम्बोर्गिनी फेरारी वगैरह कुछ है तो आपको दिखा दूँगा. यूजुअली न्यूयॉर्क में चलते चलते पे काफ़ी बार दिख जाती है. बट यू नो लाइक द डिफरेंस बिटवीन दोज कार्स जो नॉर्मली आपको आउट ऑफ द शोरूम वाली कार्स दिखती है एंड दीज कार्स लाइक दीज आर वेरी प्रॉपरली लव, प्रॉपरली मॉडेड. बहुत अच्छे से इनमें मॉडिफिकेशन किया हुआ है. यू नो लाइक इट्स लाइक दे आर प्रॉपर एंथुसियास्ट कार्स एंड कुछ ओल्ड कार्स है जो अभी तक मेंटेन करके रखी है. सो दीज कार्स आर डेफिनेटली अ लॉट स्पेशल दैन व्हाट यू सी ऑन द रोड. सो या एंड आई थिंक आज का व्लॉग मैं ये पे ख़त्म करने वाला हूँ बिकॉज आई डोंट वांट टू से एनीथिंग मोर आफ्टर हैविंग अ लुक एट दीज बेबीज. लेट मी नो आपको बाकी सारे शॉर्ट्स एंड टाइम लैप्सेस कैसे लगे. आई होप आपको पसंद आए होंगे. अगर पसंद आए तो ज़रूर लाइक कर देना. अगर नहीं पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हो. जो भी है, अगर ये ब्लॉग पहली बार देख रहे हो तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना. सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना मत भूलना ताकि आपको मेरे सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम पे आती रहे. काफ़ी सारे रील्स भी इंस्टाग्राम पे अपलोड होने वाले तो डू मेक श्योर यू फॉलो मी देयर. देयर विल बी लिंक इन द डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. आई सी यू इन द नेक्स्ट वन. तब तक के लिए स्टे सेफ, हैव फन एंड पीस आउट. I just wanna lie, lie, lie. एंड बाहर निकलते निकलते मुझे ये जेम दिख गया. लुक एट दिस, एन ओल्ड क्लासिक बीटल.